Hey guys, welcome back to my channel. It's English time. So today's topic is also pronouns. In today's video, we learn the different types of pronouns, or you can say different kinds of pronouns, in detail. So the people who are new to my channel, I would like to tell you that in previous video we have covered the topic about the definition or the meaning of pronouns and the names of different types of pronoun. So for that, you can go to the link on the right hand side corner for the previous video. So let's get started. So the topic is types of pronouns. So first we'll revise that what is pronouns. Pronouns is a word which is used in the place, or you can say in the behalf of a noun. Pronouns are like he, she, it, they, you, we. So the first type of pronoun is relative pronoun. It means the noun which joins two sentences or relates with the noun before it. It means relative noun ek aisa type of noun hai jo ki do sentences ko join karta hai aur relate karta hai un nouns ke saath jo us pronoun se pehle lage hon. For example, who, where, whoever, sorry. Whom, whomever, which, whichever, that, whose. For example, this is a dog that was hit by a car. यह वो dog है जो कि किसी car से hit हुआ था. That. उससे पहले जो dog लगा है, noun is a dog. Sorry, dog is a noun. तो उसके बारे में relate कर रहा है उससे. तो इसलिए that is a relative pronoun. I don't like people who interrupt me. मुझे ऐसे लोग नहीं पसंद जो कि interrupt करते हैं मुझे किसी चीज़ में या किसी बात में. तो who लगा है, who is also relative pronoun. वो बता रहे हैं कि मुझे वो people नहीं पसंद जो interrupt करते हैं. So here who is related with the people. So the second and third is combined, that is reflexive and emphasizing pronouns. In these are the two pronouns, reflexive and emphasizing. These have same pronouns in this category. I mean, इनके दोनों categories में same type of pronouns होते हैं, singular और plural अलग अलग होते हैं, मगर उनका usage हर sentence में अलग होता है, जिससे पता चलता है कि ये reflexive है और ये emphasizing है. दो words दोनों के same होते हैं. So the main pronouns are myself, yourself, himself, herself, itself and oneself. These are singular. These are used for only one person. And for the plural, that are ourselves, yourselves and themselves. So the first is reflexive pronouns. The pronouns which refer back to the subject of the sentence and follows verb and preposition. It means reflexive pronouns wo pronouns hote hain jo ki सेंटेंस में जो सब्जेक्ट होता है उसको रेफर करते हैं. सब्जेक्ट वो होता है जो सेंटेंस के स्टार्टिंग में मेन चीज होती है, उसको हम सब्जेक्ट कहते हैं, उसको रेफर करता है. और रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस हमेशा प्रेपोजिशन या वर्ब के बाद लगते हैं, उनको फॉलो करते हैं, मतलब उनके बाद लगते हैं. इट एक्ट्स एज एन ऑब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस. ये वर्ड्स ऑब्जेक्ट होते हैं किसी सेंटेंस में, मतलब किसी सेंटेंस के एंड में लगते हैं, मगर रेफर करते हैं सेंटेंस के स्टार्टिंग में जो चीज है या कोई इंसान है उसको रेफर करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, दे आर माई सेल्फ, हिमसेल्फ एंड हरसेल्फ. फॉर एग्जाम्पल, आई कंप्लीटेड द प्रोजेक्ट माई सेल्फ. आई यहां पे सब्जेक्ट है, माई सेल्फ यहां पे ऑब्जेक्ट है, इसलिए वो सेंटेंस के एंड में लगा है. माई सेल्फ आई बोल रहा है, मैंने अपना काम खुद खत्म करा, मतलब अपना प्रोजेक्ट मैंने खुद खत्म करा है. तो आई कंप्लीटेड द प्रोजेक्ट माई सेल्फ, इसलिए ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है. द नेक्स्ट इज एम्फसाइजिंग प्रोनाउन. दीज आर ऑल्सो रेफर्ड बैक टू द सब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस. दीज आर द पार्ट ऑफ सब्जेक्ट. एम्फसाइजिंग प्रोनाउंस सब्जेक्ट का ही पार्ट होता है. रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस ऑब्जेक्ट का पार्ट होता है और एम्फसाइजिंग प्रोनाउंस सब्जेक्ट का पार्ट होता है, मतलब सेंटेंस के स्टार्टिंग में लगता है. दे आर प्लेस्ड इमीडिएटली आफ्टर द सब्जेक्ट. सब्जेक्ट के इमीडिएटली आफ्टर लगता है, उसके इमीडिएटली बाद लगेगा, और किसी वर्ब से पहले लगेगा, मतलब
सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में जो प्रोनाउन लगेगा उन्हें एम्फसाइजिंग प्रोनाउन कहते हैं. फॉर एग्जाम्पल, आई माई सेल्फ कम्प्लीटेड द प्रोजेक्ट, मैंने खुद अपना प्रोजेक्ट कम्प्लीट किया. तो माई सेल्फ एक एम्फसाइजिंग प्रोनाउन है, इसीलिए वो सेंटेंस के स्टार्टिंग में लगा है. हमेशा याद रखें, एम्फसाइजिंग प्रोनाउन सेंटेंस के स्टार्टिंग में लगता है और रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन सेंटेंस के एंड में लगता है. सो इट इज अ स्टार स्लाइड इन दिस. इट इज अ मेन पॉइंट्स फॉर रिफ्लेक्सिव एंड एम्फसाइजिंग प्रोनाउन्स. सो द फर्स्ट वन इज माई, हिम, हर, इट एंड वन. दीज आर यूज्ड बाय एडिंग सेल्फ एज अ सफिक्स टू देम. एस ई एल एफ सेल्फ लगाते हैं, सिंगुलर के लिए यूज होते हैं ये वाले. तो इनसे सफिक्स में एस ई एल एफ लगा के क्या बनेगा, माई सेल्फ, हिम सेल्फ, हर सेल्फ. सेकेंड है आर, देम आर यूज्ड बाय एडिंग सेल्व्स एज सफिक्स. आर और देम के एंड में हम एस ई एल वी ई एस लगाते हैं जो कि सेल्व्स बन जाएगा, आर सेल्व्स, देम सेल्व्स. ये लगता है प्लूरल में. थर्ड वन इज इफ योर इज यूज्ड फॉर वन पर्सन, इट इज रिटन एज योर सेल्फ. सो नेक्स्ट इज योर इज यूज्ड फॉर मेनी पर्सन्स, इट इज रिटन एज योर सेल्व्स. योर सेल्व्स मेनी पर्सन्स के लिए है, मीन्स प्लूरल के लिए है. योर सेल्फ सिंगुलर पर्सन के लिए है. सो द फोर्थ वन इज इनडेफिनेट प्रोनाउंस. फोर्थ वन यहां इसलिए लिखा है कंफ्यूज ना हुए. पिछले स्लाइड में हमने सफिक्स, सॉरी रिफ्लेक्सिव एंड एम्फसाइजिंग दोनों किए थे, तो इसलिए हमने यहां काउंटिंग के लिए फोर लिखा है, हमने थ्री नहीं लिखा. सो इट सेज दीज प्रोनाउंस रेफर टू वन और मोर अनस्पेसिफाइड प्रोनाउंस, अनस्पेसिफाइड पर्सन्स, थिंग्स और ऑब्जेक्ट्स. दैट इज दे रेफर टू द पीपल और थिंग्स विदाउट सेइंग एग्जैक्टली हु और व्हाट दे आर. इट मीन्स ये वो प्रोनाउंस होते हैं जो किसी एक या एक से ज्यादा लोगों के लिए या किसी चीज के लिए यूज किए जाते हैं जो कि अनस्पेसिफाइड है, कोई स्पेसिफिक नाम नहीं है. दैट इज दे रेफर टू द पीपल, वो किसी इंसान के लिए भी हो सकते हैं, किसी चीज के लिए हो सकते हैं जिसमें कोई एग्जैक्टली किसी का नाम नहीं है कि किसने किया है या क्या चीज है. फॉर एग्जाम्पल, एनी बडी, एवरी बडी, नो बडी, सम बडी, ऑल, एनी वन, एवरी वन, नो वन, सम वन, नन, एनी थिंग, एवरी थिंग, नथिंग, समथिंग और सम. इसमें हम किसी स्पेसिफिक चीज के बारे में, किसी स्पेसिफिक इंसान के बारे में कोई नाम नहीं लिखा कि कौन है या क्या चीज है, बस हमने बोल दिया कि हाँ कोई है, कोई चीज है या कोई इंसान है. सो वर्ड्स एंडिंग विद वन और बडी आर यूज फॉर पीपल. किसी वर्ड के एंड में वन या बडी आएगा तो वो किसी पीपल के लिए है. फॉर एग्जाम्पल, somebody टोल्ड मी टू ड्रिंक लॉट्स ऑफ वाटर. somebody मतलब किसी ने मुझे कहा कि हमें लॉट्स ऑफ वाटर, बहुत सारा पानी पीना चाहिए. सो नेक्स्ट, वर्ड्स एंडिंग विद थिंग आर यूज फॉर थिंग. जिन वर्ड्स के एंड में थिंग आ रहा है, समथिंग, एनीथिंग, नथिंग, वो चीजें किसी चीज के लिए होंगी. और जिसके एंड में वन और बडी आ रहा है वो वर्ड्स किसी इंसान के लिए होंगे. फॉर एग्जाम्पल, प्लीज गिव मी समथिंग टू ईट, सेड निकी. निकी ने कहा कि मुझे प्लीज कुछ खाने को दो. समथिंग मीन्स कुछ, तो इसलिए हम वो किसी चीज के लिए यूज करते हैं. सो दीज वर द फोर टाइप्स ऑफ प्रोनाउंस आई हैव एक्सप्लेन यू इन दिस वीडियो. देयर आर टोटल एट टाइप्स ऑफ प्रोनाउंस. सो आई हैव मेड दिस टॉपिक इन टू पार्ट्स फॉर नॉट मेकिंग यू कन्फ्यूज. सो फॉर द नेक्स्ट और रेस्ट द फोर पार्ट्स आई विल कवर इन द नेक्स्ट वीडियो. Stay tuned with my videos. Thanks for watching my video. I hope it helped you in learning. If you find my videos helpful to you, please like the video and subscribe my channel and press the bell button and do comment in below how you liked my video. And please share with your loved ones. Thank you.